welcome back to our channel Cruising Highness. So ये चैनल बहुत ही प्यारा और बहुत ही दिल से क्रिएट किया गया है for the community of riding, for women, for women empowerment. So बहुत सोच समझ के ये चैनल क्रिएट किया गया है with Cruiser Planet. पूरी टीम अपना इसमें सारा सपोर्ट, सब कुछ एफर्ट्स, मेहनत सब दिखा रही है. तो प्लीज हम लोगों को बहुत सारा आपका सपोर्ट चाहिए और प्यार चाहिए. तो इस चैनल को जिन्होंने अभी तक फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, प्लीज जल्दी से करिए. इसको इतना स्प्रेड कर दो, स्प्रेड इट आउट की बस मजा आ जाए. ठीक है कि आज मैं जो बाइक चलाने जा रही हूँ वो है ट्रायम्फ टाइगर XRX और ये मैं पहली बार चला रही हूँ. एंड मैं लिटरली देखना चाहती हूँ ये क्या कर सकती है रोड पे. तो मुझे लगा बारिश आएगी, बारिश आ नहीं रही. आज तो और मजा आ रहा था यार, अच्छे से मतलब इसका ट्रैक्शन ये वो सब बहुत अच्छे से टेस्ट हो रहा था. बट कोई बात नहीं, कहीं कुछ चीटर मिलेगा, कुछ कीचड़ वहाँ से निकाल के देख लेंगे, चेक कर लेंगे क्या है कैसे है. बाकी देखो आप डिटेल्स इसकी बाइक राइडिंग में एक्सप्लेन करूँगी थोड़ा बहुत, जितना मुझे पता है, जितना मुझे समझ आ रहा है. आई मीन मेरे से भी ज़्यादा बहुत अच्छे समझाने वाले, बताने वाले डिटेल्स बहुत लोग बैठे हैं. आई नो, उन्हीं से मैं सीख रही हूँ एंड आई एम टेलिंग इट टू यू इन माय वे. अगर आपको मेरा जो वे है बताने का, बाइक्स के बारे में दिखाना, ये वो सब एक्सप्लेन करना अच्छा आए, पसंद आए, बहुत अच्छा लगे, नहीं भी लगे, तो जितना भी आपको जो भी व्यूज है प्लीज कमेंट सेक्शन में बिल्कुल भी भूलिए मत बताना, क्योंकि वो मेरे लिए बहुत वैल्यूबल होता है. क्योंकि अगर मैं वो देखूंगी, समझूंगी, देन आई एम गोना improve myself. I'm still learning, so I'm gonna learn it from you only. So please अपने कमेंट्स में व्यू जरूर बताना, कैसे भी हो, कुछ भी हो. I really want to know. So अब चलते हैं, इसके बारे में बात करेंगे. 800 cc की बाइक है, देखो क्या करती है ये रोड पे. ट्रायम्फ टाइगर की 800 XRX और ये आज मैं पहली बार चलाऊंगी. And I'm really want to see what all it does. देखने को बहुत प्यारी लग रही है. मतलब एक जो एक प्रॉपर एक रगड लुक होती है ना, वो है इसकी, जो मुझे इसकी बहुत अच्छी लगती है. मतलब कुछ भी फैंसी नहीं है. इट गिव्स यू द रफ एंड टफ लुक. सो दैट्स व्हाट आई लव इन दिस टाइगर. तो ये अब देखते हैं, ये है इसका एग्जॉस्ट का साउंड. स्टॉक बाइक है पूरी. आवाज़ इसकी बहुत सही चल रही है, लग रही है. वाओ. और ये आवाज़ इसलिए है क्योंकि ये इनलाइन 3 सिलेंडर बाइक है. यस, 800 cc की इनलाइन 3 सिलेंडर. एंड कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा लग रहा है, एकदम एलिगेंट सा, डिसेंट सा. तो आज मैं चलाती हूँ इसको, देखती हूँ कैसा लगेगा, क्या लगेगा, कितना मज़ा आएगा, कितना नहीं आएगा, वो तो वो चलाने के बाद पता लगेगा. ये ग्रैबरेज मेरे को बहुत पसंद आया यार. और ये है, इसके ऊपर आप फिटिंग करा सकते हो फॉर योर लगेज, इसका वो करा के. मेरे को सीट बहुत सही लगी, बहुत अच्छी लार्ज सी है. एलियन की भी बहुत बढ़िया सीट है, मतलब कंफर्टेबल एकदम. टूरिंग के लिए बहुत मज़ा आने वाला है इससे. बट अभी तक मैं इसको टूरिंग में तो लेके जा नहीं पाई हूँ. अगर कभी चांस मिला तो मैं ज़रूर लेके जाऊँगी इसे. तो ये जो एक मुक्ति की तरह इसकी लाइट है ना, और इसकी जो विंड स्क्रीन है ये एडजस्टेबल है, ये आप एडजस्ट करा सकते हो. भाई जो इनलाइन का जो वो एक इफेक्ट है ना, वो अलग ही है. मतलब जब भी आता है, ओए होए होए होए, वो अलग ही फील है. वो अपने आप फीलिंग जो है ना वो आ जाती है. दैट्स व्हाई लाइक मोर द पीपल आर फॉन्ड ऑफ इनलाइन. इसी वजह से जो इनलाइन का एक अलग सा जो इफेक्ट है ना, वो बहुत ही प्यारा है. स्मूथनेस, ओह, इसकी स्क्रीन बहुत बढ़िया दी हुई है. और ये एडजस्टेबल है, मतलब यू कैन एडजस्ट. देख ही रहे हो आप, मैनुअली एडजस्टेबल हो जाएगा आई है. एंड भाई ट्रैफिक में हैंडलिंग बहुत स्मूथ आ रही है, मज़ा आ गया. ट्रैफिक में बिल्कुल भी वेट नहीं लग रहा है, मुझे फील नहीं हो रहा है इसका कुछ वेट भी है. वाह, मतलब आप देखो कितनी सही है. चीज़ें तो हैंडल में ट्रैफिक है. यू कैन सी हमारा हैंडल बार जो है वो ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर रहा है, बहुत आराम से. अदरवाइज वेट की वजह से हैंडल बार मूव करने लग जाता है, बहुत ज़्यादा मूव हो जाता है. मुझसे हो जाता है ऑफिस यार. मैं कितनी तो हूँ, 5 किलो ही मसाऊँ. उसके बाद की बड़ी बड़ी बाइकें चला लेती हूँ. मैं थोड़ी हैवी बाइक में थोड़ा सा होता है, ये संभालना होगी.
अब हम यहीं आगे से राइट लालबत्ती से ये हो गई है रेड। अब इतना पड़ेगा हम इसके बदल नीचे आगे थोड़ा सा एरिया से आता है। वो थोड़ा सा मैं क्रॉसिंग हो जाती है। एक तो इनकी हाइट हो जाती है, काफ़ी ह्यूज होती है, तो लोगों को चिपक के चलने की बड़ी आदत है यार, पता नहीं थी। अरे यार मौसम बहुत अच्छा हुआ था, गर्मी कितनी लग रही है यार। क्योंकि मौसम चल रहा है ना आज, तो ह्यूमिडिटी ज़्यादा चलता है। अब हमने ये राइट चलेगी हो गई है ग्रीन। साउंड भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ज़्यादा। तो अभी ये इसका ऑयल जो है वो येलो लाइट जल चुकी है और उससे भी ये रेंज दिखा रहा है 73। तो मतलब रेंज काफ़ी सही चल रही है, इसकी अच्छी दिखा रहा है। इंजन की साउंड देखना कितनी प्यारी आ रही है। अभी स्टॉक बाई गए, अगर इसमें एग्जॉस्ट कर दे तो पता नहीं क्या ही जरूरत नहीं है। आई डोंट थिंक सो। ये टूरिंग बाइक है, एडवेंचर टूरर है, ये ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है, इतना एक्सट्रीम ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है, मेड फॉर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल। तो वो बहुत ही आराम से बहुत ही प्यार से हो सकता है। आपसे हो जो मैं आगे यार कब नहीं लग रहा है यार, बहुत ही सही लग रहा है। वाओ अल्टीमेट। एक जो प्रॉपर रफ टफ वाली जो फीलिंग है ना भैया, इसमें वो पूरी आ रही है पूरी। तो लद्दाख सचपा इधर सब बड़े आराम से ले जाएगा। ज़्यादा इसको परेशान नहीं होगी और बहुत स्मूथ राइडिंग। हो रहा है कितने आराम से। Oh my, I am just in love with this as well। क्या शुरू रोज एक नया प्यार, नई बाइक नया प्यार, एक अलग बाइक एक अलग प्यार। हर एक बाइक से अलग ही प्यार है यार, ये हर एक बाइक का एक अलग ही प्यार। मज़ा आ गया यार, मज़ा आ गया। अगर हम स्लो डाउन करेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। ऐसा कोई चीज़, ऐसा बिल्कुल भी चीज़ नहीं होगा कि गाड़ी पे लोड हो गया है बहुत ज़्यादा लोड, इनको हेवी बड़े गैस की आराम से रह सकती है बिना किसी ब्रेक के। स्मूथ राइड ऑन बिग अब जाओ मेरे पास एक भी है, मैं थोड़ी चला सकती हूँ। अपना मजबूरी में आने जाने की मजबूरी में आंटी का बदल नहीं जाना है, आंटी का बिगड़ रही है, आंटी का बिगड़ रही है, आंटी का बिना देखो हमने इस जगह पे इसे डाला और हमने इस जगह से निकाल दिया। अरे वाह बड़े आ गए। वाह तो
गई हूँ क्रूजर प्लैनेट, एक छोटी सी प्यारी सी राइड लेके ट्रांस टाइगर तो बंद करेंगे, आप स्विच ऑफ हो जाओ। ये आई लाइक इट। इसका जो TFT डिस्प्ले है ये 2018 की एंडिंग में आई थी, तो इसका TFT स्क्रीन आ गया। अदरवाइज उससे पहले जो भी मॉडल आ रहे थे वो उसका एनालॉग डिस्प्ले। तो आई एम इन लव विद दिस TFT स्क्रीन एज वेल। सही है, एनालॉग से बहुत प्यारा लग रहा है, बेटर। तो ये थी मेरी एक छोटी सी प्यारी सी राइड विद टाइगर XRX। मज़ा आया मुझे, बहुत ही एलिगेंट लग रही है देखने में, एक रफ टफ लुक भी है। तो मतलब एक रफ टफ लुक जो एक एलिगेंस के साथ दी गई है, ये वो है। स्टॉक एग्जॉस्ट, मतलब हमारे को आई डेंट फील कि आई हैव टू पुट एंड आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट इन इट। बैस प्लेट भी इसके साथ ही है, पूरी स्टॉक बाइक है, बैस प्लेट भी इसके साथ ही है। तो आई डोंट थिंक सो डू दिस ब्रेक। पीछे निसन कैलिपर्स हैं, आगे ब्राम्बो है, और ये हमारे हैंडल बार्स वाइट, नकल गार्ड्स भी सही हैं। सो दिस इज हाउ इट लुक्स फ्रॉम फ्रंट टू बैक। टेल लाइट भी अच्छी है, नो डाउट। सो दिस इज हाउ इट इज सो फार। मज़ा आया मुझे ये। चलो अब इसको हम निकालते हैं, अब हम वापस चलते हैं अपने शेप में। दैट्स क्रूजिंग प्लैनेट। ये अब मेरा दूसरा घर बन चुका है। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे बाइक्स ही बाइक्स हैं, बाइक्स फ्रॉम एवरी सीसी। मतलब बात करो 600 सीसी से लेकर 1000 सीसी एंड अबव, हर एक कैटेगरी इज हियर। और यहाँ आके जो दिल को सुकून मिलता है ना, बस वो बहुत ही अल्टीमेट है। सो मेरी राइड हो गई, प्यारी सी राइड हो गई। एक बहुत ही प्यारी राइड करके मैं आ चुकी हूँ। मुझे बहुत मज़ा आया। बाइक की डिटेल्स मैंने जो बताई हैं, देखते हैं कैसे दी। बाकी स्लोली आई एम डूइंग इट। मुझे लाइक एक मिनट ऐसे उतारा जाए और ज़रा मेरी शक्ल दिखाई जाए। मुझे बहुत मज़ा आया। लाइक बहुत ही प्यारी राइड थी, छोटी सी राइड थी। मुझे लगा शायद बारिश आई, बारिश नहीं आई। बारिश आती तो और मज़ा आ जाता, ट्रैक्शन वगैरह और अच्छे से चेक हो जाता। बट सही था, बहुत मज़ा आया मुझे। फन राइड जिस हिसाब से 800 सीसी की है, 94 bhp है एंड पावर टू वेट रेशो है, वाइड हैंडल बार्स हैं, ब्राम्बो कैलिपर्स हैं, फ्रंट में, बैक में निसन है, रेयर में, एंड देन डुअल डिस्क ब्रेक है, और इसका ABS जो है वो स्विचेबल है ऑन द रेयर। ठीक है, सस्पेंशन बहुत सही थे, शोवा के इसमें फोक्स लगे हुए हैं। एंड और क्या बात करी जाए हमारे TRX के बारे में, बस जितनी तारीफ करी जाए उतनी कम है। मुझे बहुत मज़ा आया। अल्टीमेट लॉन्ग डिस्टेंस टूरिंग के लिए बहुत ही अमेजिंग 3 सिलेंडर इनलाइन बाइक। इट इज़ एन एडवेंचर टूरर, मिडल वेट एडवेंचर टूरर इसको हम कहेंगे। आपको कैसी लगी और मैंने जो बताया आपको वो कैसा लगा, मेरा स्टाइल कैसा लगा चलाने का, बताने का, हर एक चीज़ का, प्लीज़ अपने व्यूज़ देना मत भूलिए कमेंट सेक्शन में। वो मेरे लिए भी बहुत वैल्यू रखते हैं। आई रियली वांट, माय टीम रियली वांट्स, जो इतनी मेहनत कर रही है मेरे साथ एंड एक जो इतना सपोर्ट कर रही है मुझको, एंड इन रिटर्न आई एम सपोर्टिंग देम एज वेल। एक जो हमने एक फैमिली की तरह एक जो क्रिएट किया है ना यहाँ पे, वो अल्टीमेट हो गई है। मतलब हमारी बॉन्डिंग जो है, एक फैमिली की तरह हम चल रहे हैं इस चैनल को लेके, क्रूजिंग हाइनेस टूवर्ड्स द वुमेन एम्पावरमेंट फॉर द राइडिंग कम्युनिटी, नॉट जस्ट फॉर द फीमेल्स बट द मेल एज वेल। क्योंकि हम अपनी राइड से सिर्फ फीमेल्स को कंसिडर नहीं कर रहे, मेल्स को भी कंसिडर कर रहे हैं। वो आपने हमारी लॉन्च राइड पर देख लिया होगा, वो बहुत ही अल्टीमेट थी। मतलब पहली राइड थी और इतने सारे लोग थे, मतलब मज़ा ही आ रहा था। मतलब मेरा दिल इतना खुश हुआ। एक्चुअली मैं ये बहुत टाइम से लगी हुई थी कि यार मैं यूट्यूब चैनल स्टार्ट करूँ, बट वो ये ना, एक वन वुमेन आर्मी क्या क्या कर लेगी खुद से, वो चीज़ हो जाती है। बिकॉज आई एम अ बिजनेस वुमन एज वेल, मेरा फैमिली बिजनेस है, आई हैंडल दैट एज वेल। उसके अलावा मैं अपना ऑटो इन्फ्लुएंसिंग भी देखती हूँ, वो भी चल रहा होता है। अगर उसमें तीसरी चीज़, अगर मैं ये यूट्यूब डालती
तो वो मैं खुद से नहीं कर पाती. आई रियली नीडेड वन सपोर्ट फॉर माई यूट्यूब थिंग. क्योंकि एक दिमाग कितना चल जाएगा, कितना दिमाग लगा लेगा, बात वो आ जाती है. तो यहाँ एक फैमिली बन गई है, इतने सारे दिमाग है, इतने सारे आइडियाज़ है, इतने सारे वेज हैं. सो वो हम सब मिल के इकट्ठा करके एक उसमें वीडियो में डाला करेंगे. उस तरीके से एक वीडियो प्रेजेंट किया करेंगे आपके लिए, आप लोगों के प्यार के लिए. इसलिए मुझे आप लोगों का सपोर्ट, प्यार चाहिए, हम लोगों को चाहिए, बहुत चाहिए. सो जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सो सब्सक्राइब करो. स्प्रेड द वर्ड दैट क्रूजिंग हाइनेस इज हियर इन द गेम ऑफ यूट्यूब, on motor vlogging, on women empowerment, on the riding community, creating a brotherhood, sisterhood like that. So I really need it. Spread it, baby, spread it as much as you can. And let's see what next I'm gonna do. और कौन सी राइड्स मैं करने जाऊंगी, वो सब धीरे धीरे सब अपलोड होता रहेगा. आज की राइड थी मेरी ब्यूटीफुल टाइगर 803 XRX पे. मुझे मज़ा आया, छोटी सी राइड. मैं ज़्यादा लॉन्ग राइड्स नहीं करूँगी क्योंकि आई एम जस्ट टेस्ट राइडिंग द बाइक्स. मेन जो फीचर्स जो उनके बताए गए हैं उनको टेस्ट राइड करूँगी एंड देन आई एम गोना टेल कि मुझे कैसा फील हो रहा है. सो आई एम गोना टेल यू माई पॉइंट ऑफ व्यू, हाउ आई एम फीलिंग विद एवरी बाइक, every genre of the bike, every category of the bike, because every bike has their own characteristics, as I told. हर एक बाइक का अपना अलग मजा है. So that what I have been already doing. Almost कितनी सारी बाइक्स मैं चला ही चुकी हूँ and I'm doing it again. दोबारा से कई बाइक्स मैंने नहीं चलाई हैं. So I'm gonna bring the information about them. And और भी हम बहुत चीज़ें लेके आएंगे, इसमें मिक्स करेंगे. Not just biking, we're gonna bring out the day-to-day lifestyle में हमारा क्या है, कैसे है, सारा कुछ सब. So stay tuned and keep loving and keep supporting. आज के लिए इतना काफ़ी.